घरे साप पशुछि कि वाशिंग मशीन की गाड़ी भितर साप पशि जाइछे कि जानंतु वाशिंग मशीन रु साप केमिति बाहर करिवे। साधारणतः खरा दिने प्रबल गरम जोगु सापगुड़िक जनबसति अंचल को चली आसती फल घर भितर पशि जाती। घर भितर पशि केतेबेले खट भितर तो केतेबेले वाशिंग मशीन भितर तो केतेबेले गाड़ी तो आउ केतेबेले कोनोसी अलिया आवर्जना गदाइथिबा स्थान रे लुचि रहि जाती जहा कोनोसी मुहूर्त रे भी मनुष्य जीवन को विपद रे पकाई पारे। जदि आपनक गाड़ी किंबा वाशिंग मशीन भितर साप पशि जाइछि तेबे जानंतु किपरि सहजरे साप को बाहर करिवे। जदि साप पशिछि तेबे प्रथमे विचलित हुअन्तु नाही। विशेषज्ञ को कहबा अनुसार अधिकांश साप कामुड़ा सेतेबेले हुए जेतेबेले साप हठात विचलित होई जाय। भय किंबा अत्यधिक परिश्रम जोगु लोकमाने विपद को न बुझी सेमानकु धरिबाकु चेष्टा करନ୍ତି। विशेषज्ञ को कहबा अनुसार साप उद्धार करने समय साप एवं उद्धारकारी मध्य एक दूरता बजाय रखा उचित। या सहित केबे भी साप को छुईबाकू किंबा धरिबाकू चेष्टा करंतु नाही। जदि सेमाने विपद अनुभव करନ୍ତି तेबे अणविषाक्त साप मध्य आत्मरक्षा पाई कामुड़ी पारନ୍ତି। एभली प्रयास केवल विपद को वृद्धि करिथाय। उद्धार कार्य समय धैर्य एवं शांत मनोभाव अत्यंत जरूरी। तेणु विशेषज्ञ साप उद्धारकारी को डका उचित किंबा वन विभाग को तुरंत जणाइबा उचित बोली मत देइछन्ति। आ सहित साप थिबा अंचल को पृथक कराजिबा सह केही जेपरि साप पाखकु न जांती ता उपरे नजर रखिबा मते उचित। जदि वाशिंग मशीन भितरे साप पशि थाए तेबे प्रथमे साप ठारू निरापद दूरता बजाय रखन्तु। भयभीत हुअन्तु नाही किंबा साप को मारिबाकू चेष्टा करन्तु नाही। वन विभाग किंबा स्थानीय साप उद्धारकारी दल को तुरंत जणान्तु। जो अंचल में साप पशिछि से अंचल को तुरंत अलगा कर दियंतु। साप खसी जिबारु रोकिबा एवं लोकंकर सुरक्षा पाई मेसिन थिबा स्थान को बंद रखन्तु। जदि सापर फणा उपर उठी थाए तेबे ताकू आदौ चिड़ंतु नाही। यह आत्मरक्षा पाई कामुड़ी पारे। जदिओ यह विषाक्त नुहे तेबे घरर द्वार मध्य खोला रखन्तु। जदि संभव हुए तेबे सेही द्वार दे साप मध्य ता निज इच्छारे चली जाई पारे। ब्यूरो रिपोर्ट ओटीवी डिजिटल।